हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सौरभ और टेक हॉबी की एक और नए वीडियो पे आप लोगों का स्वागत है। पिछली बार जो कैबिनेट दिखाया था 12 वाला कैबिनेट, उसका साउंड टेस्ट करेंगे 4440 डबल आईसी के साथ फ्रेंड्स। और आप लोग हेडफोन ज़रूर यूज़ करना फ्रेंड्स। और ये 4440 आईसी है फ्रेंड्स, इसका आउटपुट इतना अच्छा नहीं है, तो आप लोगों को शायद इतना अच्छा साउंड आपको नहीं सुनाई देगा। फिर भी हम लोग साउंड टेस्ट करते हैं। और फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे नेट लगा दिया है, तो अभी तो यहाँ पे ग्लू है, इसलिए ये नहीं खोल सकता। फिर भी मैं आप लोगों को कैसा दिखता है नेट के बिना आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ। उसका एक पिक्चर में आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, साउंड टेस्ट शुरू करते हैं और ओवरव्यू देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए आप साउंड टेस्ट करते हैं। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. Now I don't want no rest, echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, और नेक्स्ट वीडियो में हम इस बोर्ड का साउंड टेस्ट करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, ये 52001943 का 200 वाट का बोर्ड है स्टेरियो में। तो ये मोंडी कंपनी का है फ्रेंड्स। इसका हीटसिंक देखिए बहुत मोटा ही है, और इसका साउंड टेस्ट करेंगे। और फ्रेंड्स एक और चीज़ दिखाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये स्वीटन का 8 इंच का सबवूफर मैं लेके आया हूँ, तो इसका भी अनबॉक्सिंग करेंगे। और वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इससे ज़्यादा साउंड टेस्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, और लास्ट में कैबिनेट का माप दिखाई देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसका डेप्थ है 17 इंच, और ये लेके जाली लेके 18 इंच हो जाता है। और देखिए इसका चौड़ाई है 14 इंच चौड़ाई है। और फ्रेंड्स हाइट है इसका, मान के चलो 20 इंच इसका हाइट है। एक मिनट, देखिए 20 इंच इसका हाइट है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, पास वाला बेल आइकन दबा देना, कमेंट करना कुछ भी जानना हो तो। आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं एक और साउंड टेस्ट के साथ। थैंक यू फ्रेंड्स।